तो आज हमारा ट्रैक्टर और मशीन दोनों गड्ढे में फंस जाते हैं, लेकिन कैसे आइए बताता हूँ। तो आज सुबह सुबह मैं ट्रैक्टर ट्रॉली लेके निकल देता हूँ सोयाबीन निकालने के लिए, और पीछे हमारी मशीन आ रही होती है। लेकिन बीच रास्ते में गड्ढा आता है, जिसे हम छोटा गड्ढा समझ के अपना ट्रैक्टर उतार देते हैं। और जैसे ही ट्रैक्टर अंदर उतरता है, मशीन और दोनों वहीं पे फंस जाते हैं। और फिर ट्रैक्टर और मशीन को निकालने के लिए हम मशीन पर लटकते हैं, लेकिन उससे भी कोई फायदा नहीं निकलता है। उसके बाद बहुत सारे डीजल को धुएं में बदलने के बाद फाइनली हमारा ट्रैक्टर निकल जाता है। और जितने डीजल में पूरे खेत की सोयाबीन निकल सकती है, उतना डीजल तो हम धुएं में उड़ा देते हैं। खैर, ये सब छोड़ के हम अपनी मशीन लेके फटाफट से सोयाबीन के ढेर के पास पहुंच जाते हैं, और सोयाबीन निकलना भी शुरू हो जाती है। तो ऐसे ही कारनामे देखने के लिए फिर से आइएगा और लाइक सब्सक्राइब ठोकते हुए जाइएगा।